मटक मटक कर चलने वाले ये कव्वे कितने स्मार्ट होते हैं ये वीडियो देखकर समझ जाओगे। दरअसल कव्वों को अखरोट बहुत पसंद होता है, लेकिन वो चाहकर भी अपनी चोंच से अखरोट नहीं तोड़ सकते। इसीलिए कव्वा लोग अखरोट तोड़ने के लिए इन्हें रोड पर फेंक देते हैं, ताकि किसी गाड़ी का टायर अखरोट पर चढ़ जाए और वो टूट जाए। लेकिन अखरोट उठाते वक्त कव्वे का एक्सीडेंट भी तो हो सकता है। इसीलिए कुछ कव्वे अपनी स्मार्टनेस दिखाते हुए ज़ेब्रा क्रॉसिंग पर अखरोट गिराते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि जब लाल बत्ती होगी तो सारी गाड़ियां रुकेगी और तब वो आराम से जाकर अपना टूटा हुआ अखरोट